السلام علیکم ورحمۃ اللہ، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ لاسٹ لیکچر میں ہم نے 1.2 کی تھی، کچھ کوسچن کیے تھے، آج باقی کوسچن کرتے ہیں۔ لاسٹ لیکچر میں ہم نے بائی یوزنگ فارمولہ کیا تھا، کوارٹرٹک ایکویشن کا۔ اب فارمولہ ہمارے پاس کیا ہوتا ہے؟ ایکس برابر ہوتا ہے مائنس بی جمع مائنس بی اسکیئر مائنس 4AC آور 2A۔ یہ ہمارے پاس کوارٹرٹک کا فارمولہ ہے، جس کو ہم نے اسٹینڈرڈ کوارٹرٹک ایکویشن یعنی کہ اے ایکس اسکیئر جنرل فارم سے بی ایکس جمع سی از اکول ٹو 0، اس کو ہم نے کمپلیٹنگ اسکیئر کی مدد سے کیا تھا، تو ہمارے پاس رزلٹ یہ نکلا تھا۔ 5 + 6 پارٹ میں نے فرسٹ لیکچر میں سمجھائے تھے، آج ہم باقی کوشچن کرتے ہیں۔ میں آپ کو پہلے 10th پارٹ کراتا ہوں، پھر 9th کرواؤں گا، پھر آپ ان دو میں سے کوئی ایک میں آپ کو کروا دیتا ہوں۔ دیکھیں 10th پارٹ ہمارے پاس کیا ہے۔ مائنس ایل پلس ایم مائنس ایل ایکس اسکیئر پلس 2LM از اکول ٹو 0۔ اب ارینجمنٹ لگاتے ہیں، سب سے پہلے ایکس اسکیئر والی، پھر ایکس والی لگاتے لکھتے ہیں، پھر ہم کانسٹنٹ ویلیو لکھتے ہیں۔ اب دیکھیں، میں منفی کامن لے لیتا ہوں یہاں سے، یہ مائنس ہو گیا، یہ ہمارے پاس پلس ہو گیا۔ جب یہ مائنس 0 پر ڈیوائڈ کریں گے، یہ ہمارے پاس ختم ہو جائے گا، یعنی کہ یہ مائنس ختم ہو گیا، باقی ہمارے پاس کیا بن گیا؟ یہ ہمارے پاس بن گیا۔ اب یہ ہمارے پاس ایک اس کے برابر ہو گیا ایل کے، بی ہمارے پاس مائنس 2L پلس ایم کے، سی ہمارے پاس ایل جمع ایم کے۔ اب دیکھیں، ہم نے فارمولا یوز کرنا ہے، بی اسکیئر مائنس 4AC آور 2A۔ بی ہمارے پاس کیا ہے؟ مائنس مائنس پلس ہو گیا، 2L پلس ایم پلس مائنس بی اسکیئر، مائنس اے ہمارے پاس ایل، سی ہمارے پاس ایل پلس ایم ہے اور 2A۔ اب ہم کیا کرتے ہیں، اس کو سمپلیفائی کرتے ہیں، 2L پلس ایم پلس مائنس، اسکیئر میں مائنس کیا ہو جائے گا؟ پلس میں، اس کا یہ تو ہمارے پاس پلس ہو گیا۔ اب اس کو کھولتے ہیں، اے اسکیئر پلس بی اسکیئر پلس 2AB۔ اب اس کو اندر ملٹیپلائی کرتے ہیں، مائنس 4L اسکیئر مائنس 4LM، اور یہ کیا ہو گیا ہمارے پاس؟ 2L۔ اب دیکھیں، اس انڈر روٹ کے اندر 4L اسکیئر پلس کا ہے، مائنس 4L اسکیئر ہے، یہ آپس میں کینسل ہو گیا۔ اسی طریقے سے پلس 4LM مائنس 4LM، یہ آپس میں کینسل ہو گیا، باقی ہمارے پاس بچا کیا؟ یہ ایم اسکیئر بچ گیا ادھر، اور یہ 2L۔ اب اس کو مزید سمپلیفائی کریں گے، انڈر روٹ لیں گے، تو ہمارے پاس ایم بچے گا اور 2L بچے گا۔ اب اس کو ایک بار پلس کی میں لکھیں گے، ایک بار مائنس کی شکل میں لکھیں گے۔ دیکھیں، اب میں یہ پارٹ یہاں حل کرنے لگا ہوں۔ ایکس برابر ہے 2L پلس ایم پلس
एम है आवर टू है, ये मैंने प्लस की फॉर्म में लिखा, अब हम इसको माइनस की फॉर्म में लिखते हैं, ये हमारे पास माइनस आ गया, ये हमारे पास एम है, ये हमारे पास 2m प्लस 2m है आवर 2m, ऊपर से क्या कॉमन आ गया हमारे पास 2 कॉमन आ गया, l प्लस m आवर 2m, 2 2 से कैंसिल, l प्लस m आवर m, ये हमारे पास x की कीमत है, एक x की वैल्यू l प्लस m आवर l आ गया। अब जैसे m से m कैंसिल, 2l आवर 2l से कैंसिल हो गया, एक्स हमारे पास 1 आ गया। ये था हमारे पास क्वेश्चन 1 का जूस था हमारे पास लास्ट। अब मैं आपको 9th पार्ट कराता हूँ, उम्मीद मैं फिर रिपीट कर देता हूँ, हमारे पास क्वेश्चन दिया हुआ था माइनस एल प्लस एम माइनस एल एक्स स्क्वायर प्लस 2l प्लस एम इंटू एक्स इक्वल टू 0। हमने क्या की, डिग्री की बुनियाद पर हमने इसको तरतीब दिया, पहले 2 वाली लिखी, फिर 1 वाली लिखी, फिर कांस्टेंट की मिल गई, फिर क्या लिया हमने माइनस कामन लिया, एक्स स्क्वायर को मैं पॉजिटिव बनाया, तो माइनस कामन लेने से हमारे पास एल एक्स स्क्वायर माइनस अंदर साइन चेंज हो गए हमारे पास, ये हमारे पास आ गया। उसके बाद हमने कंपेयर किया इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन की से, एक्स स्क्वायर के साथ ए होता है, इधर हमारे पास ए एल आया, बी हमारे पास माइनस 2l प्लस m और c हमारे पास l प्लस m। हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन में वैल्यू पुट की, सिंपलीफाई किया, एक बार हमने प्लस में लिखा एक बार माइनस में लिखा, तो हमारे पास l प्लस m आवर l ये हमारे पास 1 आ गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन में 9th पार्ट कराता हूँ, देख इसी को मैं हल यहाँ कर रहा हूँ, एलसीएम के साथ मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ। अब मैं ये पार्ट कराने लगा हूँ, एक्स मनफी बी एक्स मनफी ए से मल्टीप्लाई करता हूँ, मल्टीप्लाई करते हैं, ये हमारे पास एक्स माइनस ए, ये क्या हो गया एक्स माइनस बी टू, ये हमारे पास एक्स माइनस बी इंटू एक्स माइनस ए हो गया। अब इसको अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, ए एक्स माइनस ए स्क्वायर प्लस बी एक्स माइनस बी स्क्वायर, ये मल्टीप्लाई करते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस ए एक्स माइनस बी एक्स प्लस ए बी, मल्टीप्लाई की सिंपली, फर्स्ट को उठाया फर्स्ट के साथ, फिर सेकंड के साथ, सेकंड को उठाया फर्स्ट के साथ, फिर सेकंड के साथ। अब क्या करते हैं, इसको हम ऐसे लिख देते हैं, अब टू के साथ आपने मल्टीप्लाई करना है, प्लस टू। अब क्या करते हैं, उसको उठाते हैं, इधर ले जाते हैं, यानी जीरो के बराबर करते हैं, 2x स्क्वायर माइनस 2ax माइनस 2bx प्लस 2ab माइनस ax प्लस a स्क्वायर माइनस bx प्लस b स्क्वायर। जब ये चीज़ उधर जाएगी उसके साइन बदल जाएंगे, बाकी ये मैंने वैसे लिख लिया। अब मैं आपको तरतीब लगाते हैं, ये हमारे पास x स्क्वायर हो गया 2x स्क्वायर, उसके बाद आप देखें ये माइनस 2x ax, ये हमारे पास माइनस ax, ये हमारे पास माइनस 3x आ गया, ये हमारे पास मनफी 2bx, ये हमारे पास मनफी 2bx bx, ये हमारे पास 3bx और बाकी हमारे पास बचा a स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी इज इक्वल टू जीरो।
इधर से हमारे पास माइनस कॉमन आया ए प्लस थ्री बी, इधर से हमारे पास एक्स कॉमन आया। जब माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास वापसी वही आ जाएगा, एक्स अंदर मल्टीप्लाई करेंगे फिर भी वही आएगा। ये हमारे पास ए जमा बी होल का स्क्वायर इज इक्वल टू जीरो। अब देखिए ये हमारे पास स्टैंडर्ड फॉर्म बन गई है, एक्स स्क्वायर फिर एक्स फिर सी हमारे पास निकल आए। अब हम कंपेयर करते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन से, ए हमारे पास क्या आ गया टू, बी हमारे पास माइनस थ्री ए प्लस थ्री बी, और सी इसी तरह हमारे पास ए प्लस बी होल का स्क्वायर। अब ये वैल्यू हम क्वाड्रेटिक फार्मूले में पुट करते हैं, बी हमारे पास माइनस माइनस प्लस यानी कि थ्री ए प्लस प्लस माइनस बी स्क्वायर, ये माइनस स्क्वायर में क्या हो जाएगा खत्म हो जाएगा, इस तरह माइनस ए हमारे पास टू है, सी हमारे पास और टू ए, ए हमारे पास टू है। अब देखिए इस फार्मूले को हम खोलते हैं, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी माइनस फोर, ये एट हो गया हमारे पास, इसको खोलें ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी आवर फोर हो गया। अब देखें सिंपलीफाई करेंगे, ये नाइन ए स्क्वायर प्लस नाइन बी स्क्वायर प्लस एटीन ए बी, ये हमारे पास एट से अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, एट ए स्क्वायर माइनस एट बी स्क्वायर माइनस सिक्सटीन ए बी आवर फोर। अब क्या करेंगे, देखें ये नाइन ए स्क्वायर है, ये माइनस एट ए स्क्वायर है, तो हमारे पास प्लस ए स्क्वायर हो गया, ये प्लस बी स्क्वायर हो गया और ये हमारे पास टू ए बी हो गया। ये प्लस नाइन बी स्क्वायर, ये हमारे पास माइनस बी स्क्वायर है, यानी कि ऐड करेंगे तो हमारे पास बी स्क्वायर, एटीन ए बी है और ये माइनस सिक्सटीन ए बी है, तो ऐड करेंगे टू ए बी, ये हमारे पास नीचे ए आ गया। अब देखें सिंप्लीफाई करते हैं, इसको हम ए प्लस बी होल का स्क्वायर लिखेंगे फोर हो गया। अब मैं इसको सिंप्लीफाई यहाँ करता हूँ, थ्री ए बी प्लस थ्री बी, अंडर रूट से स्क्वायर ख़त्म हो जाएगा, ये हमारे पास फोर हो गया। अब इसको एक बार प्लस लिखेंगे एक बार माइनस में, ये प्लस लिखते हैं हम ए प्लस बी आवर फोर, इसी तरह एक बार माइनस लिखेंगे माइनस ए बी। अब देखें इसको ऐड करते हैं, फोर ए बी प्लस फोर बी आवर फोर, ए कॉमन लेते हैं ए प्लस बी आवर फोर, फोर फोर से डिवाइड, ये हमारे पास कैंसिल हो गया, ए प्लस बी आ। अब इधर देखिए हमारे पास क्या बचा, टू ए माइनस प्लस टू बी आवर फोर, ये हमारे पास टू आ गया ए प्लस बी आवर फोर, एक्स बराबर है कि टू से कैंसिल हो गया, ए प्लस बी आवर टू, ये हमारे पास दो रूट्स आ गए हैं, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के दो रूट्स होते हैं। अब इसको हम सॉल्यूशन सेट लिखते हैं, ए प्लस बी कोमा ए प्लस बी आवर टू, ये हमारे पास सॉल्यूशन सेट, इट मीन दैट हल सेट हो गया। अब मैं आपको
सेवन पार्ट कराता हूँ जल्दी जल्दी से, उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। एट पार्ट आपने बुक करना है। अब देखिए एलसीएम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास एक्स मंथली सिक्स एक्स मंथली फाइव से हमने मल्टीप्लाई की, इधर हमारे पास एक्स मंथली फाइव, ये हमारे पास एक्स मंथली सिक्स, वन मल्टीप्लाई एक्स मंथली सिक्स एक्स मंथली फाइव। अब सिंपली मल्टीप्लाई है माइनस फिफ्टीन माइनस फोर एक्स प्लस ट्वेंटी फोर, ये हमारे पास एक्स स्क्वायर माइनस फाइव एक्स माइनस सिक्स एक्स प्लस थर्टी। अब देखें इसको ऐड करते हैं हमारे पास कितना बनता है, माइनस एक्स और ये हमारे पास प्लस नाइन एक्स स्क्वायर इलेवन एक्स प्लस थर्टी। अब क्या करते हैं इसको उठा के उधर ले जाते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस इलेवन एक्स प्लस थर्टी प्लस एक्स हो गया माइनस नाइन इज इक्वल जीरो। अब ये हमारे पास क्या आ गया, एक्स स्क्वायर माइनस टेन एक्स प्लस ट्वेंटी वन इज इक्वल टू जीरो। अब ये हमारे पास ए किसके बराबर हो गए वन के, बी हमारे पास माइनस टेन के, सी हमारे पास ट्वेंटी वन। अब इसको हम क्वाड्रेटिक फार्मूले में दर्ज करते हैं, ये हमारे पास आंसर आ गया माइनस बी प्लस हो गया माइनस माइनस प्लस प्लस माइनस बी स्क्वायर, बी हमारे पास टेन एक्स स्क्वायर माइनस फोर ए हमारे पास वन सी हमारे पास ट्वेंटी वन आवर टू ए हमारे पास वन है। टेन प्लस माइनस टेन का स्क्वायर हमारे पास हंड्रेड होता है माइनस एटी फोर आवर टू, टेन प्लस माइनस सिक्सटीन टू बचा टू आ गया हमारे पास, सिक्सटीन का अंडर रूट हमारे पास फोर होता है, एक बार हम इसे प्लस में लिखेंगे एक बार हम इसे माइनस में लिखेंगे, ये हमारे पास फोर्टीन आवर टू, ये हमारे पास सिक्स बाय टू, ये हमारे पास सेवन आ गया और ये हमारे पास थ्री आ गया। ये एक्स के दो रूट्स आ गए, इसको हम हल सेट के लिखेंगे सॉल्यूशन सेट सेवन बाय थ्री। ये था हमारा आज का लेक्चर, कल इंशाल्लाह हम 1.3 करेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।